مسلس متعلق یس یہ مسل یہ انتہائی غلط مسل اگر کنس نفرن قرآن پاک نماز مز اتس کت رٹت یعنی سہ پور ام پتن پہ تھون پتھر پہ تلن بی پہ پھرن اوراق پہ پورن تم پہ پہ تھون بی امس نماز گسان ختم حس امس نماز دن کہین حس یہ نماز گسان فاسد حس پہلے ہم آپ کے سامنے مسئلے کی حقیقت کو واضح کرنا چاہتے ہیں عزیز دوستوں اور ساتھیوں مسئلہ یوں ہے کہ کتا زندہ ہو اور اس کے جسم پر کوئی دوسری نجاست لگی ہوئی نہ ہو اور اس پر پسینہ بھی نہ ہو تو اس کا جسم اوپر سے پاک شمار کیا جاتا ہے اس میں تین باتیں ہیں یاد رکھیں نمبر ایک زندہ کتا ہو نمبر دو جسم کے اوپر کوئی نجاست گندگی بھی نہ ہو نمبر تین اس کے جسم پر پسینہ بھی نہ ہو اب اگر کسی شخص نے نماز میں زندہ کتا اٹھایا بشرطے کہ اس کے جسم کے اوپر نجاست نہ لگی ہوئی ہو اور اس کتے کا منہ بندھا ہوا ہو تاکہ اس کا تھوک و لعاب نہ لگے اور اسی حالت میں وہ نماز سے فارغ ہو جائے کوئی رطوبت اس نمازی کے کپڑے اور بدن پر نہ لگے ہوئے ہوں تو اس بندے کی نماز درست ہے باطل نہیں ہوگی اب ہم اس پر یہ پہلی بات عرض کرتے ہیں کہ ان ارشاد صاحب نے یہ پہلے کہا ان سے جب سوال کیا گیا انہوں نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ والی روایت پڑھی روایت پڑھنے کے بعد کہا کہ ان کا غلام مصحف سے ان کی امامت کرتا تھا بالکل اور اس کے بعد کہا کہ فرائض میں نہیں پڑھنا چاہیے تو ہمارا سوال بس ایک ہی ہے بس اس ایک سوال کا کوئی جواب دے دے ہمارا سوال یہ ہے کہ جب آپ نے اس روایت سے استدلال کیا حالانکہ ہم تو اس سے استدلال درست نہیں سمجھتے چلیے اب آپ نے استدلال کیا اس سے جب آپ نے اس سے استدلال کیا تو کیا وجہ ہے کہ آپ فرائض کو الگ کر رہے ہیں حالانکہ اس حدیث میں ایسی کوئی تقسیم نہیں اس حدیث میں نہ فرض ہے نہ نفل ہے نہ سنت ہے نہ مستحب ہے اس میں ہے کہ وہ مصحف سے اس کی امامت کرتا تھا ہم اس کا یہ معنی بیان کرتے ہیں کہ نماز پہلے بعد میں دیکھتا تھا ارشاد صاحب اس کا یہ معنی بیان کرتے ہیں کہ نماز میں دیکھتا تھا اب ارشاد صاحب جو معنی بیان کرتے ہیں تو ان کو اپنے معنی پر قائم رہنا چاہیے لیکن اپنا بیان کردہ معنی کے باوجود پھر وہ فرائض سے مکر جاتے ہیں اس کی کیا دلیل ہے یہ مسئلہ ہے میں نے جو رد کیا نا بتائیے رد میں میں نے پہلی بات کیا کہی آپ نے جو رد کہی نا میں نے اس رد میں پہلی بات کون سی کہی آپ نے اس سے پہلے وہ کیا کہا شہری میں ایک تو میں نے یہ کہا کہ یہ اس کو مدینہ کا یہ اس کو تاخیر کے بارے میں نہیں وہ تو کلپ علیحدہ ہے میں اس مسئلے کی بات کر رہا ہوں اسی مسئلے میں پہلے شہری کی تاخیر کے بارے میں آپ نے کہا نہیں میں نے اس کے بعد میں نے یہ کہا کہ اس نے عربی عبارت غلط پڑھی ہے اور اس نے حدیث کے الفاظ ہی غلط پڑھے ہیں حالانکہ اسے مدینہ کا فارغ کہتے ہیں ایک بات اور یہ تو بچوں کو بھی معلوم ہے ہمارے فارسی کے طلبہ کو پتہ ہے کہ مفعول جو ہے وہ منصوب ہوتا ہے شاید اگر آپ نے قرآن پڑھا ہو آپ کو معلوم ہو اور مفعول منصوب ہوتا ہے لائے نہیں کے بعد جزم آئے گی یہ تو فارسی کے طلبہ کو پتہ ہے ارشاد صاحب نے جہاں پہ غلطی کی ہے وہ ہم ایک بات دوسری بات یہ میں نے بتائی دوسری بات میں نے یہ بتائی کہ حضرت والا دوسری بات میں نے یہ بتائی کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے صحیح بخاری میں صلوا کما رأیتمونی اصلی یہ حدیث صحیح ہے یا ضعیف ہے بالکل صحیح حدیث ہے اب رسول اکرم علیہ الصلوۃ والسلام تو ہاتھ باندھ کے نماز پڑھ رہے ہیں اب وہ اختلاف اب چھوڑیے کہاں وہ تو علیحدہ مسئلہ ہے لیکن یہ تو طے شدہ بات ہے نا کہ نماز ہاتھ باندھ کے پڑھتے ہیں تو جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نماز میں ہاتھ باندھ کے پڑھتے ہیں اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے صحیح سند کے ساتھ کہیں ثابت نہیں کہ آپ نے ہاتھ کھول کے نماز پڑھی ہو یا مصحف ہاتھ میں لے کے نماز پڑھی ہو جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ویسے نماز نہیں پڑھی اور ہمیں حکم فرمایا تم ویسے نماز پڑھنا جیسے مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا آپ آج اس کے خلاف فتویٰ کیوں دیتے ہیں نہیں دیکھو اللہ کے بندے جب اللہ نبی علیہ السلام کے صحابہ سے ثابت ہے کہاں صحابہ سے ثابت ہے ارے وہی تو کہہ رہا ہوں نا اب اس پر سوال ہے جب آپ نے کہا صحابہ کس صحابی سے ثابت ہے بتاؤ ارے نہیں نہیں میں نے میں نے مجھے مجھے یہ بات بتائیے کس صحابی سے ثابت ہے بتائیے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے غلام سے ثابت ہے تو وہ صحابی ہے اللہ کے بندے ہاں میں تو ہوں اللہ کا بندہ وہ بتائیے وہ صحابی ہے ایک صحابی رسول تابعی کی اگر امامت ہاں ہاں یہ بتائیے وہ تابعی ہے ہاں ایک بات یہ بتائیے پہلی بات کہ تقریری حدیث ہے نا ہاں تقریری روایت ہے نا کوئی قولی فعلی نہیں ہے ایک صحابی کی تقریری موقوف روایت ہے ٹھیک
मौकूफ रिवायत है। हाँ तक एक मौकूफ तकरीरी रिवायत है, कोई कौली फेली रिवायत भी नहीं है। एक बात, एक मौकूफ तकरीरी रिवायत है, एक बात। दूसरी बात, अब उसके माना में भी इख्तलाफ है। अब इरशाद साहब तो उसका एक माना बयान करते हैं, फुकाहा दूसरा माना बयान करते हैं, ठीक। देखो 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 अब देखिए, अब देखिए, अब नहीं, इस पर, इस पर हालांकि नहीं, मेरी बात खत्म, मेरी बात नहीं नहीं मेरी बात, आप बात से हट रहे हैं। मेरी बात आपसे ये है, जो उसने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा वाली रिवायत पेश की, हालांकि अनहू पढ़ता है रज़ी अल्लाह अन्हू, बहरहाल वो छोड़िए, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा वाली जो रिवायत पेश की, उसके बारे में मेरा ये सवाल है कि अब उसने रिवायत पेश की, एक मौकूफ़ तकरीरी रिवायत पेश की, कोई मरफू हदीस पेश नहीं कर पाया, कोई मौकूफ़ कौली फैली रिवायत पेश नहीं कर पाया, एक मौकूफ़ तकरीरी रिवायत पेश की। नहीं, मैं हूँ अल्लाह के बंदे अल्हम्दुलिल्लाह। सुनिए सुनिए, नहीं, फिर तो दावा ख़त्म हो गया ना खालिस किताब सुन्नत का। अरे खालिस किताब सुन्नत का दावा ख़त्म हो गया, खालिस किताब मैं कह रहा हूँ, खालिस किताब सुन्नत से मैं कहता हूँ। अली जई साहब कहते हैं बुखारी की सिर्फ वो रिवायत, सुनिए, अली जई साहब कहते हैं, कश्मीर के गैर मुकल्लिद कहते हैं, अलैहि सलाम, अलैहि सलाम, सुभान अल्लाह, कोई नहीं अब सुनिए, मेरे मसला सुनिए, बहरहाल उसे मुझे अभी नहीं पढ़ना। मसला ये है कि मसला मुझे अच्छा, ये जो अली अज़ीज़ साहब कहते हैं और यहाँ के गैर मुकल्लिद कहते हैं, बुखारी की सिर्फ वो हदीस, उस पर उम्मत की यानी सेहत के, उसकी सेहत के बारे में उम्मत के इजमा का दावा है जो मरफू मुत्तसिल होगी। आपके अलैहि सलाम तो ये कहते हैं जो मरफू मुत्तसिल, नहीं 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 पहले मेरी बात सुनिए, मैं कह रहा हूँ, मैं अली जई साहब की जो वीडियो, मैं कह रहा हूँ अली जई साहब की वीडियो लगा दूंगा, अली जई साहब की वीडियो लगा दूंगा, अली जई साहब कहते हैं ये जो वो मिर्ज़ा अली ने वो 100 क्वेश्चन उसे किए थे, हाँ उसमें अली जई साहब कहते हैं कि जिन जो अलबानी साहब के बारे में, फिर वो कहते हैं कि अलबानी साहब तो मरते मरते बुखारी की हदीस को ज़ैफ़ करार दे गए, मरते मरते। और ये भी अली जई साहब का कहना है, वो ये कहते हैं कि गैर यानी बुखारी शरीफ की सिर्फ वो रिवायात, वो उन पर उनकी सेहत पर इजमा है जो मरफू मुत्तसिल होती हैं, ठीक। मरफू मुत्त, ये कहाँ है मरफू, क्या देखूं, मसला ये है कि ये है ही नहीं मरफू, नहीं जो मरफू मुत्तसिल हो, आप लफ्ज काट रहे हैं, ये पूरा लफ्ज कहिए मरफू मुत्तसिल। मैं कह रहा हूँ भैया, मैं वीडियो लगा दूंगा, सनद है बुखारी शरीफ में इस कॉल की, अगर मौकूफ भी हदीस हो, मैंने कहा इसकी जरा मुझे इसकी सनद पढ़ दीजिए बुखारी से, अगर बुखारी में नहीं तो बस दूसरी किताबों में हो सकता है, पढ़ दीजिए सनद बुखारी, तो उसी से पढ़ो ना, बुखारी से क्यों पढ़ते हो बगैर सनद के। देखो अगर बुखारी, मैंने कहा बुखारी में इसके साथ जो इरशाद ने पढ़ी ना वो हजरत आयशा वाली रिवायत बुखारी के हवाले से पढ़ी, आप कहते हैं बुखारी में उसकी सनद पढ़ो, ये दरसी नुस्खे में जिल्द अव्वल सफ़ा 96 पर है, उसकी सनद पढ़ो बुखारी से, और फिर आगे भी पढ़, आगे वही लिखा है, आगे वही बुखारी में लिखा है, मुखन्नस भी इमामत कर सकता है, आगे लिखा है, वो क्यों नहीं पढ़ा। देखो देखो क्या देखूँ, अरे वो तो मैं देख के आया हूँ बुखारी, मतलब मुमकिन है इसकी सनद हो सकती है दूसरी किताबों में, अरे मुमकिन क्या, तो देखी क्यों नहीं आपने, फिर बगैर देखे ऐसे क्यों पेश करते हो। देखो आप मैंने मैं देखो मेरा नहीं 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 अच्छा, और इस पर, और इस पर मेरा, और इस पर मेरा, इस पर मेरा एक सवाल कायम है, बस मैं कहता हूँ उस एक सवाल का मुदल्लल जवाब लाओ। हाँ हाँ ठीक, आप ही नहीं, और सिर्फ आपसे नहीं बल्कि तमाम गैर मुकल्लिद हजरात से ये मुतालबा करता हूँ इस एक सवाल का, लेकिन बताए कैसे, मुझे गैर मासूम उम्मतियों के या शवाफी और हनाबिला मुकल्लिदीन के अकवाल पेश नहीं कीजिएगा, मुझे कुरान पाक की आयत या हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही हदीस से जवाब दीजिएगा। और सवाल मेरा ये है कि अगर आपने इस्तेलाल किया हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा वाली रिवायत से और इस्तेलाल करके कहा कि वो मुसहफ़ में से पढ़ रहे हैं, आपने फ़राइज़ की तख़सीस किस दलील से की कि फ़र्ज़ में नहीं पढ़ सकते, इस एक सवाल का जवाब दे दो। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد باتکپوری صاحب کی نئی ایک آڈیو ان کے اور ان کے ایک ساتھی کے درمیان وہ سنی میں نے تو جیسے مجھ کو پتا تھا کہ یہ میری ویڈیوز کا کوئی جواب نہیں دے پائے گا اس میں اتنی صلاحیت ہے ہی نہیں تو وہی طرز فرار کا جو راستہ انہوں نے پکڑا ہے بھاگنے کا وہی انہوں نے اختیار کر کے اپنے ہی ایک اور بندے سے
फ़ोन कराया, लेकिन इतनी मेरी नसीहत जो मैंने उनको लास्ट टाइम की थी कि देखो ये अपने ही बंदों से जो इसको एतराज़ भी नहीं करते, जो इसको कुछ बोलते भी नहीं, वहाँ से कोई आवाज़ भी नहीं निकालते, एक सवाल पूछ करके चुप हो जाते हैं, लेकिन अब जो है इसने अपने बंदे को बोला था कि नहीं वहाँ से भी थोड़ा जो है बात करते रहना हल्की हल्की सी, तो और ऐसा वो वाजह इस हिसाब से भी हो गया कि वो इसका अपना ही बंदा था कि 4 मिनट 49 या 50 सेकंड पे आप देख लो वहाँ पर वो इतना करेक्टर में घुस गया था कि उसने जब बतकपुरी साहब ने ज़ुबैर लीज़ाई रहिमहुल्लाहु ताला का नाम लिया तो उसने अलैहि सलाम पढ़ लिया। कश्मीर के गैर मुकल्लिद अलैहि कहते हैं सलाम। अलैहि सलाम, हाँ हाँ अलैहि जुबैर लीजिए अलैहि सलाम। सलाम, हाँ सुभान। तो मतलब वो इतना कैरेक्टर में घुस गया था फिल्मी कैरेक्टर में कि वो कंट्रोल ही नहीं कर पाया। अच्छा अब जो भी इनका पैटर्न है कि अपने ही बंदों से फ़ोन कराते हैं हमको वहाँ नहीं जाना, बस इतनी सी बात है कि अब अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने जो भी मेरे एतराज़ थे कि जो फुकाहा है मैंने जिनको कम से कम ये उनका नाम लेते हैं इमाम अबू हनीफा, इमाम जो है मालिक, इमाम शाफ़ई, इमाम अहमद बिन हम्बल और इमाम अबू हनीफा रहिमहुल्लाह ताला के दो खास शागिर्द इमाम मोहम्मद और इमाम अबू यूसुफ, इन सब में से इमाम अबू हनीफा को छोड़कर तमाम सारे कहते हैं कि नफिल में कुरान से देख करके तिलावत कर सकते हैं नवाफिल में, और इमाम शाफ़ई और अहमद बिन हम्बल की एक रिवायत वो ये कहते हैं कि फ़र्ज़ों में भी कर सकते हैं। ठीक, तो इस पर बतकपुरी साहब ने कोई एतराज़ अब पेश नहीं किया है अल्हम्दुलिल्लाह, तो इन्होंने ये मसला जो है कबूल कर लिया। और मैंने एक एतराज़ ये भी पेश किया था कि कुरान से तुमको दुश्मनी है वो कहते हो कि वो मत पढ़ो हाथ में लेकर के नमाज में, लेकिन जो उसके साथ तुम कहते हो कि कुत्ता अगर उसका मुंह बंधा हुआ हो उसको हाथ में लेकर के नमाज हो जाती है, और जिसके मैंने पिछले वीडियो में दलाइल भी दिए थे और अलग से एक वीडियो भी डाली थी तुम्हारी चैनल से, तो उस पे तुमने कोई जो है ये नहीं किया, तो ये बात भी अल्हम्दुलिल्लाह तुमने कबूल कर ली है। और पहले हम आपके सामने और इस तरह मैंने मुख्तलिफ जो है दलाइल पेश किए थे तो आपने उस पर कोई एतराज़ पेश नहीं किया, अल्हम्दुलिल्लाह आपने वो कबूल कर लिया है। अब आप कहते हो कि मेरा एक ही सवाल है, वो है फ़र्ज़ और नफिल में क्या फ़र्क है। पहली बात, मैंने कहा कि ये जो हदीस मुअल्लक बयान की गई है मुअल्लकन, आपको वो भी तो कहना नहीं आया कि मुअल्लकात बुखारी, जो शख्स ये जानता है कि मुस्नद मुत्तसिल मरफू अहदीस सही बुखारी में, शॉर्ट में आवाम के लिए मैं बोलूं कि जिन वो अहदीस सनद भी बयान की हो इमाम बुखारी ने और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ भी उसका इंतसाब हो, तो ये तमाम जो अहदीस बुखारी में है वो तमाम की तमाम सही है। ठीक, इस पर इजमा है। अच्छा, इमाम बुखारी कुछ रिवायतें लाते हैं जिन रिवायतों की वो सनद जिक्र नहीं करते और वो होते हैं अकवाले सहाबा, अकवाले ताबईन, इनको कहते हैं मुअल्लकात। इन मुअल्लकात के बारे में मैंने तो आज से 1.5 साल पहले मुजफ्फर कासमी जो है उनको वो पढ़ाया था, उनको समझाया था, इन मुअल्लकात के बारे में तालीम दी थी, जब उन्होंने कहा था कि अक्सर बुखारी सही है अक्सर। ठीक, यानी उनका मसला किस पर था, जो मुत्तसिल मरफू अहादीस है उनमें से भी बहुत सारी ज़ईफ़ है, वरना तो अक्सर नहीं कहते, मुअल्लकात उतनी नहीं है, अक्सर का लफ्ज़ उस पर फिट नहीं होगा। अच्छा बुखारी हूँ क्या दावा तमसुन सही वाना असाहुल किताबादा किताब इल्लाही सही उल बुखारी मैं मैं तो ती आज मतलब ये दावा क्या है असलस मन बुखारी अस मुतालिक क्या मुखारी मुतालिक बुखारी अस मुतालिक ना दावा करा कि हसा सही किताब मतलब सही आस सही मतलब किताब सही मजमुआ जो सही मजमुआ सॉरी मस्त सही मजमुआ जो सही था मतलब मजमुआ माना मजमुआ माने क्या अक्सर से सही था अक्सर सही बुखारी में टर्मिनोलॉजी ना मुहदिसीन निश मतलब मुहदिसीन व अदबा हूँ तिमन निश टर्मिनोलॉजी वना मरफू मुत्तसिल अहादीस तम सारे सही
तो मुअल्लकात की जो बात है उनमें सिंपल कायदा ये है कि मुअल्लकात इमाम बुखारी ने जो जिक्र की है इमाम इब्न हजर ने उन तमाम की सनद को बयान किया है और उनमें से चंद कुछ बची है कि जो सही नहीं है, ठीक। लेकिन जैसा कि ज़ुबैर लीज़ाई ने भी कहा है, अच्छा बतकपुरी साहब ने क्या काम किया, बिना सराहत किए कि जसारत तो नहीं कर सकता था, जो मतलब एक तो कज़्ज़ाब तो ये है लेकिन इतनी इसमें जसारत कम से कम नहीं हुई कि ये कह सकता कि ये रिवायत ज़ईफ़ है, एतराज़ कर ले। अगर ये कहता है कि ये रिवायत ज़ईफ़ है फिर तो आगे बात होगी ना, इसने ये इसमें जसारत भी नहीं हुई अपनी आवाम को धोखा देने के लिए, अभी इसने शोशा छोड़ दिया, देखो मुअल्लकात ज़ईफ़ भी हो सकती है, लेकिन ये नहीं कहा कि ये ज़ईफ़ है, यानी आवाम को देखो कैसे ये धोखा दे रहा है। तो पहले ये तो एतराज़ करो ना, डंके की चोट पे बोलो कि ये रिवायत ज़ईफ़ है, फिर मैं तुमको मुअल्लकात जो इमाम बुखारी ने इस पे जो है दलाइल दिए है ये कैसे सही है और इसकी मुख्तलिफ रिवायत जो इराकी ने इमाम इस तरह मुसनफ़ इब्न अबी शैबा में या मुख्तलिफ तुरुक से जो रिवायत हमको मिलती है इंशाअल्लाह ताला वो आपको बयान कर दी जाएंगी, लेकिन पहले आपका एतराज़ तो हो कि ये रिवायत ज़ईफ़ है, कम से कम इतना तो ज़ाहिर होता है कि आप भी मानते हो कि ये रिवायत सही है, इसलिए तो तुमने एतराज़ नहीं किया। अच्छा अब कहते हो कि फ़र्ज़ और नफिल में फ़र्क, भाई पहले ही तो ये रिवायत जो है इसमें मुख्तलिफ़ तुरुक में ये आता है फ़ी रमज़ान, ये रमज़ान की बात है और ये सीधे मसला जो है रमज़ान के बारे में और उन नमाज़ों के बारे में जो फ़र्ज़ नहीं होती थी। अच्छा अब अगर आपका ये कहना है, पहले तो हमने ये भी नहीं कहा, इरशाद साहब ने क्या कहा था तरावी और नफिल के बारे में, फिर कहा फ़र्ज़ में परहेज़ गश करूँ, परहेज़ का वर्ड उसने इस्तेमाल किया, ना तो उसने जवाज़ का कहा अभी और ना तो उसने मना का कहा, उसने कहा परहेज़ बेहतर, क्यों, वजह उसकी यह है कि नवाफिल में नफिल नमाज़ें जो होती है इस्तकबाल क़िबला उसमें मसला है, कुछ चीज़ें नवाफिल में वो चीज़ें जायज़ है जो फ़र्ज़ों में नहीं, ठीक है। तो आपका ये एतराज़ करना ही गलत है और इसी बिना पर तो मुहद्दिसीन फुकहा ने इसकी फ़र्क की है, जिसमें अहमद बिन हंबल इमाम अबू हनीफा के दो बड़े शागिर्द वो भी यही कहते हैं कि नवाफिल में और फ़र्ज़ों में नहीं, नवाफिल में इसको पकड़ने से हाथ में तिलावत करने से नमाज बातिल नहीं होती, इमाम मोहम्मद और इमाम अबू यूसुफ जो ख़ास शागिर्द है इमाम अबू हनीफा रहिमहुल्लाह ताला के, तो अगर वो फ़र्क कर रहे हैं तो आपको कौन सा मसला है। मसला असल में मुझे यही लगता है कि जैसे मैंने कल कहा कि आप चूँकि कहते हैं खुद को कि मैं हाफिज़ हूँ, लेकिन चूंकि अब तुम्हारा बांडा जो है वो लोगों के सामने आ जाएगा कि ये कैसे ढकोसले मारता है, खुद को हाफिज़ लिखता है, हालांकि तुम वहाँ दाले खाया करते थे कुछ और हिफ्ज़ विफ्ज़ तो तुमने पता नहीं क्या किया है, तो जब तुम अब नमाज पढ़ाते, क्योंकि बहुत सारे तुम्हारे अवाम में से भी ये जो है कबूल कर लेते, जैसे ही तुम कहीं पर गलती करते वो तुमको जो है टोकते, क्योंकि कुरान अगर उनने हाथ में लिया जहाँ जहाँ पर तुम बीच में छोड़ रहे हो, सफ़ात छोड़ रहे हो, अल्फाज खा रहे हो, ज़बर ज़ेर में फ़र्क कर रहे हो, अब चूंकि उनको सीधे पता चल जाएगा कहाँ कहाँ ये गलती कर रहा है, इसलिए तुमको अब बौखलाहट आ चुकी है। अपने आइम्मा के जो अकवाल है जो मतलब इतने बड़े इमाम अबू हनीफा के दो शागिर्द वो इसको कहते हैं कि नमाज बातिल नहीं होती, और तुम जो हो तुम्हारा मसला ऐसा है कि कहते हो देखो इरशाद साहब ऐसा कह रहे हैं, फुकहा ने ऐसा नहीं किया कहा है, ये फुकहा में से नहीं है जिनका मैंने नाम लिया, इमाम मोहम्मद, इमाम अबू यूसुफ, इमाम शाफी, इमाम मालिक, इमाम अहमद बिन हम्बल, अब ये फुकहा में से नहीं रहे, ये दावा भी कर लो। तुम्हारा ये कहना कि इसके साथ कि किस सहाबी से साबित है, सल्लू का मार आई तुमनी वसली, हमने ये नहीं कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है,
बल्कि सहाबा से साबित है। और क्या तुम कुरान की आयतों को नहीं मानते? कुरान की आयत अल्लाह ताला ने कहा, फ़ैन आमनु बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फ़क़द इहतदौ, अगर तुमने वैसा ही ईमान लाया जैसा इन्होंने लाया है तभी हिदायत पे हो। इस तरह अल्लाह ताला का फरमान, वमन युशाकिकिर रसूल मिन बाद मा तबय्यन लहुल हुदा वयत्तबि गैर सबीलिल मुमिनीन नुवल्लिही मा तवल्ला वनुस्लिही जहन्नम वसाअत मसीरा। जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी करे इसके बाद कि उस पर हक वाज़ह हो चुका हो, और जो मोमिनीन, मोमिनीन से मुराद सहाबा, जो सहाबा के रास्ते को छोड़े, उस रास्ते को जो है तर्क कर दे, उसके लिए क्या है, नुवल्लिही मा तवल्ला, उसको हम वहीं की तरफ, उसी गुमराही की तरफ धकेल देंगे जहाँ की तरफ वो जाना चाहता है। वह नुस्लिही जहन्नम व सात मसीरा, उसको जहन्नम जो है पहुँचा देंगे और वो पहुँचने की बहुत बुरी जगह है। कुरान की इस आयत को आप नहीं मानते? अगर हम कहते कुरान व हदीस, कुरान व हदीस में ये तो कुरान की आयत है ना, तो हो गया सल्लु कमर आई तुमूनी वसली, और इस हदीस को सल्लु कमर आई तुमूनी वसली हम तक तो सहाबा नहीं पहुँचाया है, हम तो पहले से यही कहते हैं ना। हाँ, लेकिन एक मसला हमने कहा था, किसी सहाबी का शाज मतलब मौकूफ और मरफू में फ़र्क हमने करनी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दो टोक फैसला कोई हो, फिर तमाम सहाबा किसी एक मसले पे हो, और किसी एक सहाबी से मिसाल उन्होंने उनको नहीं पता हो, बाकी तमाम सहाबा किसी एक मसले पे हो, किसी एक सहाबी से उसके जो उनको नहीं पता हो कोई मसला, तो आप उसको अगर ले लो अपने मफाद के लिए, तो हम तब कहते हैं कि नहीं, मौकूफ़ के मसले में मरफू जो है ज़्यादा राज है, उस पर अमल किया जाएगा। अगर तुमने हमारी किताबें पढ़ी होती तब तो आप देखते। अच्छा, तुमने कहा कि सहाबा में से किससे साबित है? भाई मैंने तो कल ही रिवायत पेश की थी इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की, सही रिवायत है, एतराज़ पेश करो, एतराज़ करो तुम, सही नहीं है फिर मैं बताऊँगा तुमको। जब वो इमामत करते थे पीछे उनके बंदा खड़ा होता था, वो कुरान से देख करके जहाँ पर भी इब्न अब्बास को लुकमा चाहिए होता था वो उसको दे देता था। इब्न अब्बास तुम्हारे नज़दीक सहाबी नहीं रहे? वला याज़ु बिल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। इसी तरह आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, वो सहाबिया नहीं है, और अगर ये अमल करते हैं और इसके खिलाफ किसी सहाबी से मसला साबित नहीं, और तुमने अल्हम्दुलिल्लाह ये मसला भी कबूल कर लिया जो हमने बात की थी, किस पर आपने कहा था, उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, मैंने उसका मुदल्लल जवाब दे दिया कि वो जो है रिवायत उसमें कज़्ज़ाब रावी है, जैसे तुम कज़्ज़ाब हो वैसे ही। इसीलिए जब वो रिवायत तुमने पेश की, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने उस पर मदलल जवाब दिया, तुमने आज उसका कोई जिक्र नहीं किया, देखो उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इसके ख़िलाफ़ करते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, यानी तुमने वो मसला जो है कबूल कर लिया है। वीडियोस देखते हो मेरी, जवाब नहीं देते हो, वो मुझे पता है। इसीलिए तो अपने ही बंदे से आप जो है ना वहाँ से कहा था इसको कि बोलते रहना वहाँ से भी, लेकिन कैरेक्टर में बेचारा ये ज़्यादा ही घुस गया तो करेगा क्या। खालिस किताब सुन्नत का दावा मौजूद है, किताब सुन्नत में ही सहाबा की इक्तिदा लिखा गया है, और अल्हम्दुलिल्लाह इस मसले पर तमाम सहाबा मुत्तफिक है। क्यों? क्योंकि अगर ये मसला जो इब्न अब्बास से साबित है, आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उनसे साबित है, तो बाकी सहाबा ने अगर इस पर इनकार नहीं किया, इसको इजमाए सुकूती कहते हैं, और इजमाए सुकूती आप जो इस इजमा के भी अब मुनकर निकले, दावा जो है हमारे खिलाफ होता है लेकिन खुद जो है मुनकर निकल जाते हो फिर लास्ट में। इसलिए हमारा ये अब मेरा मुतालबा है। अच्छा, तुमने जो बात की थी ना उस पर मुझे मतलब ना बहुत ज़्यादा हंसी आती है, वो है कि इरशाद तांत्रे साहब ने गलती की। भाई तुम्हारा मसला ही नहीं है कि तुम गलतियाँ निकाल सको। मैंने क्या मैं बोलूं, तुम्हारे अशका, तुमको अभी भी ये समझ नहीं आता है कि मैंने तुमको कैसे बोला था तशबीह बलीग में अंत इमरातुन, तुमको अभी भी समझ नहीं आ रहा है। और तुम जो है एतराज़ कर रहे थे, तुम एतराज़ कर रहे हो कि जो है इरशाद साहब को अरबी नहीं आती।
मैंने तो तुमको कहा कि अगर जो तुमने दो मसले उठाए ना, इन दो मसलों पे अगर मेरे सामने बात करने आ जाओ, मसले छोड़ो, इनमें जो अहादीस है ना उनका ग्रामर अगर तुम मुझको उस पे बात करने के लिए आ जाओ, जब आओगे 500 रुपये तुमको मैं आने के दूंगा, बात हम ख़त्म करेंगे, चाहे तुम जीतो मैं जीतूं वो अलग दीगर मसला, ठीक। बात ख़त्म होगी घंटा, 1.5 घंटा, 2 घंटा, जितना भी टाइम लगेगा, बात ख़त्म होगी ना, मैं तुमको 5,000 रुपये इनाम देने वाला हूँ बात करने के, जितने हारने के नहीं। मतलब तुम कितने फिर गधे हो कि तुम इस पर जो है भाग रहे हो। फिर भी मैं सिंपल कह रहा हूं यार, तुमको इतनी भी अकल नहीं है कि मैं तुमको कह रहा हूं सिर्फ मेरे सामने बैठने के मैं 5,000 रुपये दूंगा। ये ऐसी मिसाल है, तुम जो है कह रहे हो कि देखो फलां पायलट को गलती हुई है, उसको जो है फलां बटन दबाना था जब वो लैंड कर रहा था। अरे तुमको तो गाड़ी नहीं आती है चलानी, तुम क्या पायलट की बात कर रहे हो, क्या बोल रहे हो कि पायलट को ऐसे बटन दबाना था, तुमको कहाँ पता है। इसलिए कहाँ पर क्या होता है ग्रामर के हिसाब से, तुम मेरे सामने आओ, फोन करो, अपने बंदों से तो फोन करोगे, मुझसे तो डरते हो। पता नहीं अल्लाह ताला ने तुम्हारे जो है दिल में इतना रोब क्यों डाल दिया है। मैं तो एक आम तालिबे इल्म हूँ अहले हदीस में से, तो आओ ना मेरे सामने, क्यों नहीं आते हो, क्यों डरते हो। और मैंने एक क्लियर कट मसला फतावा लजना अदाइमा उसको भी कोट किया था, वो बात भी तुम निकल गए। उसमें फर्जों फर्ज नवाफिल कहा गया तमाम में जायज़ है, और तुम्हारा ये दावा कि देखो वो हम्बली है अहमद बिन हम्बल, वो कहते हैं कि देखो फर्जों में नहीं, ये कहते हैं फर्जों में भी, कम से कम नफिल में तो ये तमाम मुत्तफिक है, कम से कम उस पर तो आओ ना। क्यों जो है डर रहे हो कि लोगों को तुम्हारे जो है जाली, जो तुम मदरसे में दाले खाते थे वहाँ पता नहीं क्या करने जाते थे, तो वो भी उसका भी इंकिशाफ हो जाएगा। इसलिए हम तुमको मुतलकन दावत देते हैं, मुझसे बात करो, अहलुल हदीस से बात करो, ये अपने बंदों से बात कराना छोड़ दो, और दलाइल चाहिए, एतराज़ पेश करो पहले कि ये रिवायत ज़यीफ़ है। अगर तुम्हें ज़रा सी भी गैरत बची है ना, तुमने बंदों तुम्हारे जो है साथियों ने तो अब ये सुना कि देखो इसने इस रिवायत पर जो है एतराज़ पेश किया है, सराहत तुमने नहीं की कि ये ज़यीफ़ है, सराहत कर दो ज़यीफ़ है, फिर देखो तुम्हारी पिटाई कैसे होती है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।